दोस्तों ये लड़का चौड़ी छाती करके मजे से जा रहा होता है, तभी रास्ते में ये कील पड़ी होती है। लड़के का पैर रखे जाने के कारण कील पैर में घुस जाती है, जिससे लड़के की चीख निकल जाती है। लड़के की चिल्लाने की आवाज सुनकर इसकी गर्लफ्रेंड जल्दी से भाग कर जाती है और इसे यहाँ पर लाकर बैठा देती है और इस बॉक्स से ग्लव्स निकालकर दोनों हाथों में पहन लेती है और इस बड़े से इंजेक्शंस को लड़के के पैर में लगाने वाली होती है। अब इस लड़के के साथ जो हुआ उसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे, मगर उसे देखने से पहले मां से प्यार करने वाले वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में आई लव यू मॉम लिख दे। तो दोस्तों डर के मारे ये लड़का पैर छोड़कर भाग जाता है।